क्या आपने कभी किसी कार को, किसी गाड़ी को, किसी ट्रक को, किसी वैन को टायर के बगैर रिम पे भागते हुए देखा है? नहीं देखा होगा। क्यों? क्योंकि जो शॉक एब्जॉर्प्शन है वो सारा टायर से आता है। यही काम जब हम चलते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, कूदते हैं, यही काम जो होता है वो हमारा जो पैर है, जो हमारा पैर का पंजा है, वो शॉक एब्जॉर्प्शन और बफरिंग हमें प्रोवाइड करता है। Like someone who is having heel spurs, calcaneal spur or any pain in the foot,